हेलो दोस्तों, मैं विशाल आपके लिए लाया हूँ परी लोक या जंगल या फिर बच्चों के मनोरंजन के लिए ढेर सारी कहानियाँ, वो भी कार्टून में। आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं, सिर्फ जुज्जू टीवी हिंदी स्टोरी पर। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब। इधर चिड़िया का भी दिवाली का तैयारी चल रहा था। मैं क्या बोलती हूँ, इस दिवाली में बच्चों के लिए नए कपड़े लेते हैं। अरे भाग्यवान, पहले पैसा तो कमा लेने दो, धंधा वैसे भी मंदा चल रहा है, तब तो कपड़े और तुम्हारे लिए भी मिठाई ले। इतना कहकर चला जाता है और इनके बच्चे आपस में बात करते हैं। देख भाई, इस बार दिवाली पे नए कपड़े और मिठाई खाने को मिलेगा। ये सब के साथ साथ मैं तो गाड़ी भी लूंगा, खेलने में मजा आएगा। इधर मुर्गा और उसके दोस्त दुकान खोलकर आपस में बात करते हुए। देख भाई, इस बार बच्चों के लिए कपड़े और मिठाई और घरवाली के लिए भी लेके जा। मुझे तो भाई पत्नी के लिए हाल लेके जाना है, नहीं तो बहुत मार पड़ेगी। अरे तू भी कुछ बोल यार चंपकलाल। बात तो तुम लोगों की सही है, लेकिन इस दिवाली ना मेरा बुरा हाल है। कुछ धंधा ही नहीं हुआ है, क्या लेके जाऊंगा घर पे। इधर बुलबुल चिड़िया जुग्गू का इंतजार कर रही थी। इतना टाइम हो गया, पता नहीं कहाँ रह गए। थोड़ा सा सामान क्या मंगा लिया, दोस्तों के साथ पार्टी करने लगे। दिवाली है, जल्दी आना चाहिए घर पे। जुग्गू आते हुए दिखा। देखो बुलबुल, पैसा तो मिला नहीं, ना तो सामान ले आ पाया। अभी एक दोस्त के पास जाऊंगा पैसे के लिए। इतना सुनकर बुलबुल वहां से चली जाती है। दोस्त बहुत उदास हो, क्या हुआ? अरे यार, इस दिवाली पे पैसे नहीं है और तेरी भाभी भी नाराज है। तेरे पास हो तो कुछ दे देना उधार। नहीं भाई, होता तो मैं दे देता, तेरे को थोड़ी मना करता। ये सब बातें गणेश भगवान सुन रहे होते हैं। ये बच्चा, टेंशन नहीं लेने का, मैं हूँ ना, ये बैग ले लो। बुलबुल जुग्गी का इंतजार करते हुए जुग्गी बताता है गणेश भगवान मिले थे, उन्होंने ये बैग दिया है। मैं बहुत खुश हूँ, अब अच्छे से दिवाली मनाऊंगा।